बानी तू चली जाए यहाँ से, मेरा दिमाग मत खराब कर। मम्मा जब आपको पता है मैं नहीं खाती तो क्यों बताते हो? हाँ तो कुछ मत खा, सारा दिन भूखी मर। खो गया, पागल था मैं पहले, या अब हो गया। पापा जी जब आओगे तो मेरे लिए बर्गर लेते आना। कोई मिल गया, कोई मिल गया। ले बानी खा ले। यार आपने इसको सर पे चढ़ा रखा है। क्या बताऊं यारो, मैं तो हिल गया।